मुझे नहीं साबित करना कि मैं एक अच्छी इंसान हूँ। अगर किसी को ठीक लगती हूँ तो ठीक, नहीं लगती हूँ तो और भी बढ़िया। अब मुझे नहीं मांगनी बेवजह माफी और ना ही मुझे महान बनना है। मुझे कोई समझे या ना समझे, मैं खुद को समझने लगी हूँ। नहीं रहा मुझे महफिलों का शौक, अब मैं खुद को पर्याप्त लगने लगी हूँ। लोगों को तो सब गलत ही लगता है, इसलिए मैंने वो करना सीख लिया जो मुझे सही लगता है। जब मैं अपनी ही लाइन में सबसे पीछे खड़ी हुआ करती थी तो लोग मुझे बेवकूफ बोलते थे। अब खुद को आगे कर लिया तो भी बड़ी दिक्कत है। किसको कहाँ दिक्कत है ये उनकी दिक्कत है। कोई मेरा सम्मान करे या ना करे, मैंने खुद को ज्यों का त्यों स्वीकार